आप इस सरकार से खुश नहीं है, क्या कारण है? जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी ने ताबड़तोड़ महंगाई लाई है, जिस तरह से हम नौजवानों को रोजगार देने का काम है भारतीय जनता पार्टी की सरकार नहीं कर रही है। लगभग विगत 5 वर्षों में नौजवानों को जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी की सरकार जिस मुद्दे को लेकर आई थी, अपने चुनावी जनसभा में जिस तरह से इन लोगों ने भारतीय जनता पार्टी की सरकार जिस तरह से अपनी सरकार में आई थी कि हम लोगों ने 50 लाख नौजवानों को 5 साल में रोजगार देने का काम करेंगे, तो मैं सबसे पहले मैं नौजवानों और किसानों की बात रखता हूँ। जिस तरह DPF खाद का रेट जिस तरह बढ़ गया, पेट्रोल बढ़ गया, और हमारे जिस तरह से किसान भाइयों का आज तक का जो गन्ना बकाया मूल्य कप्तानगंज चीनी मिल में जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने भुगतान नहीं कर पाई है। आपको शायद पता होगा कि हमारे बीच किसान अगर अपने बेटी और अपने लड़कों को पढ़ाने के लिए अगर शादी विवाह करता है तो उसका सारा जो आय है खेती और किसानी पर निर्भर रहता है। तो मैं आपसे बताना चाहता हूँ, आप तो पूरा नेता लग रहे हो। जिस तरह से किस पार्टी के आप नेता हो? मैं किसी पार्टी का नेता नहीं हूँ। जब नौजवान पिछड़ा दलित शोषित वंचित की आवाज़ दबाई जाएगी, उस समय हमेशा के लिए मानवेंद्र प्रताप यादव हमेशा गरीबों का आवाज़ बन के, नौजवानों का आवाज़ बन के मैं निश्चित रूप से हमेशा समाज में आगे रहूँगा। और मैं अपनी बातों को मैं विराम देना चाहता हूँ। हमारे बीच डॉक्टर साहब है, मैं गोरखपुर निकल रहा हूँ। अच्छा, चलिए एक बार और मैं पूछना चाहूँगा भैया, आखिर में क्या दिक्कत है? सरकार विकास कर रही है, दिन प्रतिदिन काम कर रही है, नौकरियां दे रही है, उसके बावजूद भी आप उसका विरोध कर रहे हैं। क्या वजह है? हमें लग रहा है कि आप सपा से कुछ धन लिए हैं तभी। तो ऐसा कोई बात नहीं, मेरा उम्र 18 साल है। अच्छा रुकिए भैया, भैया मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ कि जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी जो है लोगों को बीच में जिस तरह से बवासीर बीमारी होती है, दर्द सबको होता है लेकिन कोई बताना नहीं चाहता, जाहिर नहीं करना चाहता है। मैं बता देना चाहता हूँ, जिस तरह से लोग कह रहे हैं कि महंगाई बढ़ेगा, हमारा देश तरक्की कर रहा है, अगर आप रियलिटी में अगर आप मीडिया प्रतिबंधों का काम कर रहे हैं तो आप किसी विलेज में गांव में हेल जनता के बीच में जाइए। को बवासीर का एक स्टेटमेंट किया था कि हमें आज़ादी सन 2014 के बाद इस पे आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए, शायद उनको आज़ादी, शायद भारतीय जनता पार्टी ने उन्हें आज़ादी दिया होगा। जिस तरह से माफिया गुंडा जिस तरह से तुरंत मिल जाएगा, भारतीय जनता पार्टी में आकर सम्मिलित हो जाते हैं तो गंगा के पानी से समझे तरह से नहला के वापस चले आते हैं। इसी तरह से मान लीजिए बीजेपी की सरकार है, कुछ भी लोग कह सकते हैं, लेकिन मैं भैया आप इस बात यादव आपका नाम है तो इससे आप सपा का सहयोग करना चाह रहे हैं, इस पर क्या कहना चाहेंगे? देखिए, जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी ने सांप्रदायिकता के आधार पर राजनीति करती है, हिंदू मुस्लिम माइनॉरिटी के आधार पर राजनीति करती है, तो हम समाजवादी विचारधारा रखते हैं। हम लोग हमेशा दलित, पिछड़ा, शोषित, वंचित, अल्पसंख्यक के साथ हूँ। और देखिए, भारतीय जनता पार्टी की जो सरकार है वर्तमान में